अरे बेबी उठ जाओ, लोग तमाशा देख रहे हैं, घर जाकर ही हो जाइए नाराज। लोग वीडियो और बना रहे हैं, इसे तो साले को मैं बताऊं आज। बंद कर दे कैमरा, यो बंद नहीं कर। मैं गाड़ी मतलब खींच कर मारूंगा। भो गाली निकल रही है और मुंह से मेरे। बंद कर दे कैमरा, यो अपनी लुगाई संभलती नहीं, दूसरे के ना बंद कर रहा जी, कर रहा। जेब में रख ले सब मोबाइल को, मिनट से पहला। लुगाई भी तो सुसरी ऐसी बीच बाजार नाराज हो रही, कहीं इज्जत थोड़ी छोड़ेगी, पूरे जिले में नाक कटवाओगी मेरे। अरे घर को चल रहा है, यहीं पड़ी रहेगी। अब मेरा खून मत खोला, दिमाग खराब कर रख दिया मेरा जब से मार्केट माई में। हाय हे राम, ओ भैया वीडियो डिलीट कर दे यार, पूरे जिले में थू थू हो गई। हे भगवान, ऐसी लुगाई किसी को ना दे।